Sorry, there was an interval of 1 minute. Someone of you has asked why it is called an essay. This is essay. There are different categories of literature, pieces of literature. Something is called novel, something is called story, something is called short story, something is called long story, something is called poem, something is called ode, something is called play. And this is called essay. This is in the form of an essay. This is not fiction. Yes, fiction is also, fiction is a general word. Stories and novels, both are called fiction. So this is in the form of an essay. Essay has its own definition. For the sake of enlightening your views on literary terms, you can take the help of a good dictionary or help of internet. You can search from internet also, and you can have an overview of these things. This is good. Learning, some things are directly asked in the examination, but some things are indirectly asked in the examination. Please remember this sentence. Something is called is asked directly in the examination. For example, idioms and pairs will be asked directly. Correction of a grammar will be asked directly. But something is asked indirectly. For example, in essay, they demand to write you an essay on some topic. You are not given a selection of topics. These 100 topics or 200 topics, you have to write an essay. No. There can be any topic. So they are asking you many things indirectly. They are asking your general knowledge. They are asking for your grammar. They are asking for your reading. How much have you read? They are asking for your writing practice. They are asking for your ideas and thoughts and opinions. Generally, during the tea table talk and drawing room talk, we have lots of ideas to discuss and defeat others that we know and the others don't know. This is our general behavior. But in an essay, we have to prove it that we know something and we know how to express it and prove it. Now the fourth part of this essay by Helen Keller. The following morning, I should again greet the dawn, anxious to discover new delights. Following morning means the third morning. For I am sure that for those who have eyes which really see, the dawn of each day must be perpetually new revelation of beauty. Perpetually means constantly, permanently. Revelation means opening, discovering of beauty. So here she says that the people who can see with their eyes are blessed people, and they have many blessings, countless blessings. This is one of those blessings, that when the sun is rising in the early morning, they are able to see the beauty around them due to the light of the sun. This is again reminding us, seeing people, of the beauty of the blessing of eyesight. Next para. This according to the terms of my imagined miracle. Imagined miracle. I want you to give the meaning of this term, imagined miracle. Imagined miracle, kis cheez ko usne kaha hai? Main aapse jawab chahunga, aap likh ke bhejiye abhi. What does it mean in the context of this essay? So that I want to check, have you read the former part of the essay or not?
imagined miracle. What does it mean in here? Never worry about a mistake, no problem. Mistakes are part of life. And mistakes are prerequisite to correction. Mistakes nahi hogi, correction kaise hogi? So never worry about mistakes. Yes, two or three meanings have. Disturbance means extra noise around me or interruption of by questions. Yes, you have sent the correct meaning. मैं उर्दू में बताया तो imagined miracle उसने इस बात को कहा है कि उसने कहा है कि मुझे तीन दिन मिल जाएं देखने के. ये उसने एक तस्वीर किया है और miracle का मतलब कि impossible है उसके लिए. It is not to be achieved. She knows it very well that it is not to be achieved. So imagined miracle is her imagination or wish which she has expressed that she wants 3 days to see, and what things she would see in these through 3 days. This is a schedule or a planning of that. Yes, we go ahead. Imagine miracle is to be my third and the last day of sight. I shall have no time to waste in regrets or longings. तो उसने कहा है कि मुझे regrets यानी ये पछतावा कि अब तीन दिन पूरे हो गए हैं, अब मुझे eyesight खत्म हो जाएगी मेरी, तो या longings मेरी और क्या ख्वाहिश है ना, कहती मैं उसमें वक्त जाया नहीं करूँगी. There is too much to see. The first day I devoted my friends, animate and inanimate. Friends animate and friends animate inanimate means animate means human beings and the dogs and pets and other things, animals. Inanimate means the surrounding, means the jungle or the forest or the road or the museum. These are inanimate friends. Bejaan. The second revealed to me, second day revealed to me the history of man and nature. Or today is the third day I shall spend in the work a day word of the present. Amid the haunts of men, going about the haunts. Haunts mean walks. Going and coming haunts of men, going about the business of life. तो इसका मतलब ये है कि उसने कहा कि तीसरे दिन मैं लोगों को काम पे जाते आते देखना, उनकी मसरूफियात, ये hustle and bustle of people in the streets and bazaars and in the markets, वो देखना चाहूँगी. And where can one find so many activities and conditions of men as in New York? This she has put a question. उसने ये सवाल किया कि न्यूयॉर्क में ये चीज़ कहाँ मुझे मिलेगी. She is living in New York. She belongs to New York, the United States of America. She is an American writer. So the city becomes my destination. So she will go towards the city. All these things will be seen in the city. I start from my home in quite little suburb of forest of hills. Suburb गिर्दोनवा को कहते हैं. नवा suburb शहर का या बस्ती का आबादी का गिर्दोनवा suburb. Long Island. We are surrounded by green lawns, trees and flowers are neat little houses.
happy with the vices and movements of wives and children. In those houses, there are signs of life and people are living there and they're making noises and vices. Heavens of peaceful rest for men. Heaven means place. Ek heaven hota hai, ek heaven hota hai. Ek pairs of words mein bhi aa sakte hai. Peaceful. Rest for men who toil in the city. I drive across the lacy structure of steel. Lacy, lace-like, lace. Lace that is used in dresses. Lacy structure of steel. Wo jo grill wagaira hoti hai. Which spans the East River. The grill of the East River. And I get a new and startling, chonka dene wala, startling vision of the power and ingenuity of the mind of man. Ingenuity, genuineness, originality of. Ingenuity, originality. Original condition, natural condition. Busy boats, chug and scurry. Chug and scurry, these are the vices, awazein hai ye, chug and scurry. Ke jaise motor hum kehte hain ke khat khat karke chalti hai ya falan. So this is chug and scurry, the moving and rowing of the boats. About the river, racy speed boats, stolid means strong, snorting, snort hota hai, waise to snorting hota hai, karate lena, means unki awaaz hai, boats ki, snorting tugs, if I had long days of sight ahead, to usne kaha ki agar kai din hote, aakhri din hai waise teesra, lekin agar kai din hote, I should spend many of them watching the delightful activity upon the river. So this is an, हम यहाँ पे मैं उर्दू में बता देता हूँ कि हर चीज़ वो यहाँ पे जो कह रही है देखना चाहती हूँ ये देखूंगी. एक्चुअली वो उसकी तारीफ़ कर रही है, उसको सराह रही है कि नेचर में क्या कुछ देखने को है और गौर से देखने को है और याद रखने को है. तो यही उसने कहा कि अगर मुझे आईसाइट मिले तो मैं फिर कई दिन वहाँ पर रिवर की एक्टिविटीज़ जहाँ कई किस्म की कश्तियाँ चल रही होती हैं उनको देखूँगी. आई लुक अहेड एंड बिफोर मी राइज द फैंटास्टिक टावर्स ऑफ न्यूयॉर्क, ए सिटी दैट सीम्स टू हैव स्टेप्ड फ्रॉम पेजेस ऑफ ए फेरी स्टोरी. निशान लगा लें. अकॉर्डिंग टू द राइटर द न्यूयॉर्क इज सच ए सिटी दैट स्टेप्ड फ्रॉम, कि वहाँ से जैसे हम कहते उतर आया, आसमान से उतर नाजिल हुआ है. स्टेप्ड फ्रॉम पेजेस ऑफ फेरी स्टोरी, जैसे परियों की किसी कहानी से ये लिया गया शहर है, उसके मुताबिक उस समा के मुताबिक इस शहर को तामीर किया गया है. अकॉर्डिंग टू द राइटर न्यूयॉर्क इज ए सिटी ऑफ द फेरी स्टोरीज, टेकन फ्रॉम द फेरी स्टोरीज, मीन्स इट्स अ वेरी ब्यूटिफुल सिटी अकॉर्डिंग टू हर. What an awe-inspiring sight. Awe-inspiring mean very much beautiful. These glittering means shining, spires mean minarets, minar vagaire. Masjid ka ho to hum usko minaret kehte hain, minar se minaret. To church ka ho usko spires kehte hain. These vast banks of stone and steel, kinare uske, stone aur steel ke bane hue darya ke kinare uske, structures such as the gods might build for themselves. He says that the spires of churches are so beautiful as gods have built them for themselves. Means very beautiful on earth. This animated picture, again animated means live picture, is a part of the lives of millions of people every day. She says that this picture is seen by millions of people daily. But the writer is not able to see. How many, I wonder, give it so much as a second glance? This is the question. This line concerns the main theme of the essay, main message of the essay. Nishan laga lijiye. How many, I wonder, give it so much as a second glance? Kehte ki itne khoobsurat ye manazir jo maine abhi bayan kiye New York City ke sare. लेकिन मैं हैरान हूँ कि कितने लोग होंगे जो एक दफ़ा नज़र पड़ने के बाद दोबारा भी इसको देखते होंगे. एक दफ़ा तो अचानक नज़र पड़ गई, दोबारा भी देखते होंगे. दोबारा कब देखा जाता है? इन ऑर्डर टू अप्रिशिएट द थिंग, इन ऑर्डर टू रिमेंबर द थिंग, इन ऑर्डर टू कंपेयर द थिंग. सो अकॉर्डिंग टू हर दीज आर नॉट सीन अगेन बाय द पीपल बिकॉज दे आर वेरी बिजी इन देयर ओन परसूट्स. वेरी फ्यू आई फियर, तो उसने कहा कि बहुत, जवाब भी खुद ही दे दिया, वेरी फ्यू, चंद ही होंगे जो इसको दोबारा देखते होंगे. Their eyes are blind to this magnificent sight because it is so familiar to them. निशान लगा लीजिए. This is again a meaningful line. कहती उसकी आंखें blind हैं. तो blind तो वो नहीं है, blind तो writer है. तो जो millions of people who are
moving in the New York City, they are not blind, but they are blind according to the idea of the writer, because they don't give a second glance, they don't give a second look to so much interesting scenes around them. Their eyes are blind to the magnificent sight because it is so familiar. Yes. Next para. I hurry to the top of one of those gigantic, very big, very large, very great structures. The Empire State Building. Yes, yes, this is right. Blind from heart to praise the beauty. This is good explanation and relevant. I hurry to the top of one of those gigantic structures, the Empire State Building. So Empire State Building, it's a very famous building in New York. For there a short time ago, I saw the city below through the eyes of my secretary. ये उसने क्या कहा? ये उसने ये कहा कि वहाँ मैं, क्योंकि इसलिए Empire State Building की तरफ जाएगी, कोई ना कोई reason होती है ना. तो कहते कि एक दफ़ा उस बिल्डिंग में मैं गई थी, उसके टॉप पर ऊपर वाले फ्लोर्स पे, वो एक बड़ी बिल्डिंग है, मल्टी स्टोरीड बिल्डिंग है, स्काई स्क्रैपर जिसको कहते हैं. आई डोंट नो हाउ मच टाइम डिड शी टुक टू राइट दिस एसे. लेकिन ये बड़ी सवाल बड़ा आपका इंटेलिजेंट है, मैं आपको ज़रा उर्दू में बताना चाहूँगा कि लिखा उसने मेरे ख्याल में. दिस इज़ माय आइडिया, दिस इज़ नॉट माय नॉलेज. वन थिंग इज आइडिया, नॉलेज इज अनदर थिंग. ये उसने एक दिन में लिखा होगा ज़्यादा से ज़्यादा, या दो दिन में लिखा होगा, बट उसने इस पे शायद सारी उम्र सोचा हो. ऐसे का जो मज़मून है या जो उसकी फीलिंग को जिस तरह बयान किया है, शायद उसने years and years, she should have taken many years to think over it. These are her feelings of her life. पूरी जिंदगी इस पर सोचा होगा. लिख शायद उसने एक दिन में दिया हो, एक घंटे में, दो घंटे में लिख दिया हो. This is possible for a good writer. देखिए, इलामा इकबाल एक अच्छे मशहूर शायर थे, गालिब एक अच्छे शायर थे, तो वो फर्ज करें एक घंटे में एक नज़म लिख लेते थे. अब मुझे कोई कहे कि सर आप चलें, वो तो एक घंटे में लिख लेते थे, तो आप भी तो पढ़े लिखे हैं, आप चलें एक दिन में लिख दें. एक दिन में नहीं तो एक महीने में लिख दें, एक महीने में नहीं तो एक साल में लिख दें, एक साल में नहीं तो पूरी ज़िंदगी में एक नज़म लिख दें, आप भी तो लिख सकते हैं. नो, इफ़ आई एम नॉट ए पोइट आई कैनॉट राइट. मैं पूरी ज़िंदगी में एक नज़म नहीं लिख सकूँगा, बिकॉज आई एम नॉट ए पोइट, आई एम नॉट गिफ्टेड विद दैट क्वालिटी. दैट इज़ ऑलवेज गॉड गिफ्टेड क्वालिटी. सो राइटर ने लिखा एक आध घंटे में, दो तीन घंटे में, एक दिन में ही होगा. नॉवल को टाइम लगता है. नॉवल टेक्स, जो 500, 600, 400 पेजेस के नॉवल हैं, दैट टेक्स ईयर्स टू कम्प्लीट, 2 years, 3 years, 4 years, even 5 years, बिकॉज दैट इज लेंथी, दैट टेक्स टाइम. बट दिस आई थिंक आई हैव आंसर्ड द क्वेश्चन. ओरिजिनल 3 days टू, यस, ये ओरिजिनल ही है जो हम पढ़ रहे हैं, ये ओरिजिनल ही है. ये इसका अब्रिज्ड वर्शन या शॉर्ट वर्शन नहीं है. दिस इज द ओरिजिनल ऑफ द राइटर. यस, उसने न्यूयॉर्क सिटी और जो सॉरी एम्पायर स्टेट बिल्डिंग को कहीं देखा अपने सेक्रेटरी के साथ जाके, उसकी आंखों से, यानी ये तो नाबीना है. उसने उसे पूछा कि नीचे क्या नज़र आ रहा है, उसने कहा नीचे फलां फलां चीज़ें नज़र आ रही हैं. उसने डिस्क्राइब किया और इसको याद है. तो लिहाजा कहती है अब मैं जब आँखें मिली हैं तो पहले उसके ऊपर जाऊँगी जो सेक्रेटरी ने बताया, और जो अब मुझे खुद अपनी आँखों से देखूँगी. तो ये उसने बात कही. आई एम एंक्शियस टू कम्पेयर माई फैंसी विद रियलिटी. तो इसका मतलब ये है, आई एम एंक्शियस टू कम्पेयर माई फैंसी विद रियलिटी. फैंसी मीन्स What was told to the writer when her secretary told her the view of the city from Empire State Building. And now she is going to see it herself. And she says that she will compare both the things. कि उसने यही बताया कि देखने वाली आंख जो secretary की थी, उसने जो जो कुछ बयान किया, तो अब मैं अपनी आंखों से देखूंगी क्या उसने पूरा बयान किया या उसने उसका हक पूरा अदा नहीं किया था city की beauty का. This is the meaning. I am sure I should not be disappointed in the panorama spread out before me. तो यहाँ उसने ये कहा कि मुझे यकीन है कि जिस तरह से खूबसूरत उसने इस शहर को बयान किया उसकी सेक्रेटरी ने, तो मुझे जब हकीकी आंखों से देखूंगी मुझे मायूसी नहीं होगी, उतना ही खूबसूरत होगा शहर. For to me it would be a vision of another world.
mere liye ye ek aur duniya ka vision hoga, nazara hoga. Now I began my rounds of the city. First I stand at a busy corner, merely looking at people, trying by sight of them to understand something of their lives. तो अब मैं कहती कि एक जगह शहर का राउंड लगाऊंगी और वहाँ खड़ी हो जाऊंगी. आई थिंक दीज आर सिंपल लाइन्स, इट्स क्लियर टू यू. मैं रीड आउट करता जाता हूँ, अगर कोई मुश्किल हो आप बता दीजिए. आई सी स्माइल्स एंड आई एम हैप्पी. आई सी सीरियस डिटर्मिनेशन. ये लोगों के चेहरे पड़ेंगे जहाँ स्माइल्स देखेंगे और जहाँ सीरियस डिटर्मिनेशन देखेगी, आई एम प्राउड. आई सी सफरिंग, जहाँ मुसीबत किसी की परेशानी देखेगी, एंड आई एम कंपैशनेट. मैं भी जज्बाती हो जाऊँगी, हमदर्द हो जाऊँगी उसकी. नेक्स्ट पैरा स्ट्रॉल. आई स्ट्रॉल डाउन फिफ्थ एवेन्यू. ये किसी गली का, बाजार का, सड़क का नाम है, मार्केट का. फिफ्थ एवेन्यू में जाऊंगी. स्ट्रॉल होता है टहलना, चलना. आई थ्रो माई आईज आउट ऑफ फोकस सो दैट आई सी नो पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट बट ओनली ए सीथिंग क्लेडियोस्कोप ऑफ कलर. निशान लगा लें. आई थ्रो माई आईज आउट ऑफ फोकस. आई थ्रो माई आईज आउट ऑफ फोकस का मतलब ये है कि मैं मखसूस किसी चीज़ को फोकस करके, निगाहें मरकूज करके नहीं देखूँ, क्योंकि बस आँखों को खुला छोड़ दूंगी बेख्तियारी से, ताकि मैं क्लीडियोस्कोप यानी उसकी एक तस्वीर खींच सकूँ कलर की, रंगों की. देखें ये दिस वी कैन ऑल्सो डू. उसके पास आंखें नहीं है लेकिन उसको ये एक्सपीरियंस है. मैं आपको बताता हूँ ये कैसे पॉसिबल है. एक तो आप देखिए किसी सामने कोई चीज़ है, दीवार है, उसको देखें. एक आप दीवार को ना देखें, उसके दरमियान के ही देखें, अपनी आँखों और दीवार के दरमियान किसी जगह पे जो भी व्यू है, तो यू विल गेट ए पिक्चर और कलर्ड पिक्चर ऑफ दैट. तो ये एक्सपीरियंस वो करेगी. आई एम सर्टन दैट द कलर्स ऑफ वुमेन्स ड्रेसेस मूविंग इन ए थ्रोंग. थ्रोंग हुजूम को कहेंगे कि वहाँ जो खवातीन चल रही होंगी उनके कपड़ों के रंग मस्ट बी ए गॉर्जियस शानदार स्पेक्टिकल मंजर होगा, ऑफ विच आई शुड नेवर टायर, जिसको देखने से मैं कभी नहीं थकूंगी. बट परहैप्स इफ आई हैड साइट आई शुड बी लाइक मोस्ट अदर वुमेन टू इंटरेस्टेड इन स्टाइल्स एंड द कट ऑफ इंडिविजुअल ड्रेसेस टू गिव मच अटेंशन टू द स्प्लेंडर ऑफ कलर इन द मास. निशान लगा लीजिए. तो उसने कहा कि अगर मेरे पास आंखें हों तो फिर मैं क्या करूंगी, फिर मैं टू इंटरेस्टेड. दिस इज जनरली शी हैज़ ऑब्जर्व द हैबिट ऑफ वुमेन इन द मैटर ऑफ ड्रेसेस. कि जनरली क्या होता है कि हम स्टाइल्स एंड कट ऑफ इंडिविजुअल ड्रेसेस के फलाने क्या पहना, कैसा पहना, वो कहते हैं कि हमारा जनरली इंटरेस्ट तो ज़रूर है, लेकिन ये नहीं है कि इज्तमाही तौर पर कोलेक्टिवली वो सारे कलर मिलकर क्या बनता है, वो नहीं है. एज ए सीन जो है वो नहीं है. आई थिंक आई एम एबल टू डिस्क्राइब कि एक तकरीब में बहुत सारे लोग मौजूद हैं, एक खातून दूसरों के इनफरादी तौर पे तो लिबास देखेगी, वो उन पे तनकीद भी करेगी, तारीफ भी करेगी, लेकिन वो ऐसा नहीं करेगी कि कलेक्टिवली ऑल द ड्रेसेस मेड ए ब्यूटीफुल शो ऑफ द गैदरिंग. कहती कि मैं ये करूँगी. एंड आई एम कन्विंस्ड टू that I should become an inveterate window shopper. Inveterate adi window shopper ki tarah. For it must be a delight to the eye to view the merits countless articles of beauty on display. Jaise ki window shopper hai aur bahut sari cheezein display pe lagi hain, aise sab cheezon ko main dekhungi. From Fifth Avenue I make a tour to the city to Park Avenue. Tour of the city to Park Avenue. This is another place in the city of New York. देखिए अगर किसी को, किसी फर्द को, अल्लाह करे किसी को भी ना हो शुगर या बदहजमी, तो वो डॉक्टर के पास जाएगा कि मेरा शुगर का इलाज कर दो ताकि मैं मीठी मीठी चीज़ें खा सकूं, या मेरा जो स्टोमिक डिसऑर्डर है वो ठीक हो जाए, सो दैट आई मे बी एबल टू ईट डिलीशियस एंड टेस्टी थिंग्स. नो वन विल विश दैट हिज स्टोमिक प्रॉब्लम शुड बी क्योर्ड इन ऑर्डर दैट ही शुड ईट
tasteless things. तो आंखें उसने अच्छी चीजें देखने के लिए ही मांगी हैं. खराबी या मसाइल तो वो तो उसके नजदीक जो है खराबी या मसाइल की उसने आंखों के बगैर ही निशानदेही कर दी कि हम दुनिया की कदर ही नहीं करते, दुनिया को हम देखते ही नहीं जिस जाविये से देखना चाहिए. वो तो उसने बहुत बड़े मसले की निशानदेही तो वो कर चुकी है, वो तो कर रही है. वो शी इज़ पॉइंटिंग आउट ए ग्रेट प्रॉब्लम ऑफ द ऑब्जर्वर्स ऑफ द पीपल अराउंड देयर वर्ल्ड. बहुत एक बुनियादी मसले की निशानदेही तो वो कर, दिस शी इज़ डूइंग इन स्पाइट ऑफ द फैक्ट दैट शी हैज़ नो आइज. ये तो अपनी ज़िंदगी पर वो लिख रही है. तो दूसरी बात है कि एक ऐसे से हम राइटर की पर्सनैलिटी को डिफाइन नहीं कर सकते, बना नहीं सकते. उसने इस्लाह के लिए खराबी या मसाइल को हल करने, दिस जस्ट ए व्यू. आई एम नॉट क्रिटिसाइजिंग और अपोजिंग योर सजेशन. आई एम एग्रिंग विद इट बट आई एम एक्सप्लेनिंग इट के उसके बाकी ऐसेज पढ़ें तो हो सकता है उसने इस्लाही बातें और इस तरह की जो आप कह रहे हैं कि सोशल वेलफेयर की बातें बहुत सारी की हों. सो अकॉर्डिंग टू द टॉपिक ऑफ दिस ऐसे तो ज़ाहिर है कि इसका कंटेंट्स भी उस ऐसे के मुताबिक ही होंगे. नो अब आगे बढ़ते हैं. पार्क एवेन्यू पहुंच जाना है. टू द स्लम्स, स्लम्स होते हैं लो लाइंग एरियाज और पुअर एरियाज. स्लम्स टू फैक्ट्रीज टू पार्क्स वेयर द चिल्ड्रन प्ले वेयर चिल्ड्रन प्ले. आई टेक ए स्टे एट होम ट्रिप अब्रॉड बाय विजिटिंग द फॉरन क्वार्टर्स. फॉरन क्वार्टर्स जहाँ गैर मुल्की लोग रहते हैं. क्वार्टर इलाका, क्वार्टर वैसे चौथे हिस्से को कहते हैं तो क्वार्टर इलाके को कहते हैं. कॉर्नर्स एरियाज पोर्शंस पार्ट्स. ऑलवेज माई आईज आर ओपन वाइड टू ऑल द साइड्स ऑफ बोथ हैप्पीनेस एंड मिजरी. तो दोनों चीज़ें, वो बात जो आपने की वो आएगी किसी न किसी हद तक कि मैं देखूंगी हैप्पीनेस भी और मिजरी भी, सो दैट आई मे प्रोब डीप एंड एड टू माई अंडरस्टैंडिंग ऑफ हाउ पीपल वर्क एंड लिव. ताकि मुझे सही समझ आ सके लोग जिंदगी कैसे गुजारते हैं, काम कैसे करते हैं. दोनों चीज़ें हैप्पीनेस और मिजरी देखूंगी. You are very much in time to ask this question. वही बात यहाँ पे आ गई. My heart is full of images of people and things. My eye passes lightly over no single trifle. Trifle मामूली सी चीज़, मामूली सी, very small thing, very unimportant thing. कहती है कि वो उसको overlook नहीं करेगी मामूली सी तफसील को भी. It strives to touch and hold closely each living thing its gaze rests upon. Kya cheez ko touch karegi jahan gaze meri nigah padegi. Some sights are pleasant, filling the heart with happiness. Kedi kuch sights pleasant honge, dil ko khushi se bharenge, but some are miserably pathetic. Pathetic dardnak honge, afsosnak had tak, miserably pathetic. To these later, jo baad wale hain, later mokhir zikr, I do not shut my eyes. Usko main apni aankhein us pe band nahi karungi. फॉर क्योंकि दे टू आर पार्ट ऑफ द लाइफ, वो भी जिंदगी का हिस्सा है. कहती दुखी और मुसीबत वाले जो मनाजर हैं उस पर मैं आंखें बंद नहीं कर लूँगी. तो बिल्कुल उसने एक तवाजन कायम कर दिया. आपका सवाल, योर क्वेश्चन वॉज वेरी मच इन टाइम एंड वेरी मच इंटेलिजेंट क्वेश्चन एंड द आंसर द राइटर हैज़ आंसर्ड इट. तो उसने कहा कि मैं उससे आंखें बंद नहीं करूँगी, वो जिंदगी का हिस्सा है, मैं उनको भी देखूँगी वो क्या है. टू दिस लेटर आई डू नॉट शट माई आईज सॉरी पार्ट ऑफ लाइफ टू क्लोज द आई ऑन देम इज टू क्लोज हार्ट एंड माइंड. Very much wisdom has been given in this line. कहती है कि ऐसी तकलीफ दे मनाजर पे अगर मैं अपनी आंखें बंद कर लूँगी, मैंने तो मांगी आंखें तो नज़ारे देखने के लिए, लेकिन तकलीफ अगर नजर आएगी उन पे आंखें बंद करूँगी तो कितनी बुरी बात है, कितनी बुरी. टू क्लोज द हार्ट एंड माइंड, जैसे मैंने अपने दिलो दिमाग को बंद कर दिया. तो ये उसने इंसाफ कर दिया कुदरत के साथ राइटर ने. माई थर्ड डे ऑफ साइट इज ड्राइंग टू एन एंड. कहती अब तीसरा दिन खत्म होने वाला है, मैंने दिन गुजार लिया तीसरा भी. परहैप्स देर आर मैनी सीरियस परसूट्स. परसूट्स का मतलब काम, कोशिशें, वर्क, स्ट्रगल्स टू विच आई शुड डिवोट द फ्यू रिमेनिंग आवर्स. बट आई एम अफ्रेड दैट ऑन द इवनिंग ऑफ दैट लास्ट डे आई शुड अगेन रन अवे टू द थिएटर. तीसरे दिन शाम को फिर कहती मैं थिएटर जाऊँगी, शाम को जो वक्त बचा उसको फिर पॉजिटिवली यूज़ करना है. टू ए हिलेरियसली फनी प्ले. Hilariously means, hilariously का मतलब भी फनी ही है.
adverb ke taur pe hai ki very much funny, so that I might appreciate the overtones. Overtones mean the sounds or the high sounds of comedy in the human spirit. Kehte ki dekhna kya hai asal mein, enjoy nahi karna, mehsoos nahi karna, din nahi guzarna. Hum to comedy kis liye dekhte hain? Just to pass time, just to kill time, just to enjoy ourselves? No. Usne kis liye dekhna hai? Aap zara dekhiye ki to appreciate the spirit of comedy in human beings. Is liye dekhna hai ki insaan mein jo zareefana his hai, mazah ki his hai, usko appreciate karna chahungi. So at midnight or midnight tak usko 12 baje tak 3 din pure honge na, at 12 o'clock in the night to uska time khatam hone wala. Imagine period of eyesight, my temporary respite. Respite mean period of rest, waqfa, break from blindness would cease. Would cease mean would stop. To wo blindness ka jo waqfa aaya tha, mujhe mila tha, wo kehti khatam ho jayega. Mean blindness would start or resume again. And permanent night would close in on me again. Naturally, in those three short days, I should not have seen all I wanted to see. कैसी फितरी बात है कि उन तीन दिनों में, महदूद दिनों में, वो सब कुछ तो नहीं देख पाऊंगी मैं. Only when darkness had again descended, जब दोबारा नबीनापन नाजिल होगा मुझ पर upon me, I should realize how much I had left unseen. ये भी important बात है, निशान लगा लीजिए, important line है. कहती जब तीन दिन ख़त्म हो जाएंगे फिर मैं एहसास कर पाऊंगी, फिर मुझे एहसास होगा. हाँ जी, दिस इज़ अगेन फुल ऑफ विजडम कि मैंने क्या कुछ नहीं देखा, क्या कुछ खो दिया. तो हमेशा ही ऐसे होता है, एट द एंड ऑफ सम पीरियड, सम टेन्योर, सम टर्म, वी आर वेरी मच अप्रिशिएटिव ऑफ द फैक्ट बट वी हैव लॉस्ट बट वी कुड डू एंड वी कुड नॉट डू. तो ये एंड पे ज़्यादा ये फीलिंग जो है वो ज़्यादा स्ट्रॉन्गर होती है. बट माई माइंड वुड बी सो, ये जैसे हम कहीं सैर पे विजिट पे जाएं तो हम वापस आके कहते हैं, वहाँ तो हम समझते हैं कि हमने बहुत कुछ देखा और कोई मिनट वेस्ट नहीं किया. वापस आके कहते हैं ओहो, दिस कुड ऑल्सो बी डन, दिस कुड ऑल्सो बी सीन, दिस कुड ऑल्सो हैव हैपेंड. तो ऐसे होता है, एग्जामिनेशन में भी ऐसे होता है. ड्यूरिंग द 3 आवर्स वी डू आवर मैक्सिमम, वी डू आवर अटमोस्ट टू अटेम्प्ट द थिंग्स अकॉर्डिंग टू द मेरिट्स. बट आफ्टर द क्लोजिंग ऑफ आवर्स हम फिर सोचते हैं, वो टाइम खत्म होने के बाद हैंडेड आफ्टर हैंडिंग ओवर द पेपर, हम सोचते कि नहीं, आई कुड डू दिस आल्सो एंड दिस एंड दिस आल्सो. दिस इज नेचुरल. मैच या खेल खत्म होने के बाद हर खिलाड़ी सोचता है कि आई कुड डू दिस एंड दिस एंड दिस, जो कमी है. तो ये दिस इज नेचुरल ह्यूमन फीलिंग एंड दिस टेक्स हिमसेल्फ और हरसेल्फ टूवर्ड्स इम्प्रूवमेंट. यही चीज़ इम्प्रूवमेंट की तरफ इंसान को लेके जाती है. ओनली वन, अच्छा जी नेक्स्ट है, बट माई माइंड वुड बी सो क्राउडेड विद, लेकिन कहती कि वो जो पछतावा होगा मैं उसकी तरफ नहीं आऊँगी क्योंकि मेरा दिमाग उन ग्लोरीज के साथ भरा हुआ होगा, उन मेमोरीज के जो मैं देख चुकी हूँ. शुड हैव लिटिल टाइम फॉर रिग्रेट्स, रिग्रेट्स के लिए कोई टाइम नहीं होगा. देर आफ्टर द टच ऑफ एवरी ऑब्जेक्ट वुड ब्रिंग ए ग्लोइंग. और क्या फ़र्क पड़ जाएगा अब की ज़िंदगी में, हाँ जी, दूसरी बात वाली इस डार्कनेस में, कि अब जिस चीज़ को वो छू कर देखेगी, हर फिंगर्स आर हर आइज, हर हैंड्स आर हर आइज. नो इन द सेकेंड डार्कनेस, नो सेकेंड ब्लाइंडनेस, when she would touch the things, she would remember those three seeing days and she would try to imagine those things. अब वो छूने के बाद वो उनका नज़ारा जो उसने किया आँखों से देख चुका, उसको भी जहन में लाएगी. तो ये उसको एक इम्प्रूवमेंट मिल जाएगी. नेक्स्ट पैरा, perhaps this short outline of how I should spend 3 days. कहती कि ये जो खुलासा मैंने ऊपर दिया of sight does not agree with the program you would set out for yourself. आपको याद होगा in the beginning of the essay the writer has suggested that go along with me. उसने सजेस्ट किया था कि आप भी सोचें, अगर आपको 3 दिन मिलते हैं, 3 ही दिन हैं, 3 दिन के बाद आपको यह है कि आपकी ज़िंदगी ख़त्म हो जानी है, आपकी आई साइट ख़त्म हो जानी, आप भी सोचें तो इस ऐसे को पढ़ें, तो आप क्या क्या प्लान करेंगे, क्या क्या देख रहे हैं. तो कहती हो सकता है कि जो आपने प्लान किया हो, हमने प्लान किया हो, वो मेरे प्लान के साथ ना मिलता हो. तो कहती ये हो सकता है. इफ़ यू नो दैट यू वर अबाउट टू बी स्टिकन ब्लाइंड, अगर आपको पता हो 3 दिन बाद आपने नबीना हो जाना है, तो आप क्या प्लान करोगे. तो हो सकता है जो आपने प्लान बनाया है मेरा प्लान वो ना हो. आई एम हाउएवर श्योर दैट इफ यू एक्चुअली फेस्ड दैट फेट योर आइज वुड ओपन टू थिंग्स यू हैड नेवर सीन बिफोर. लेकिन कहती कि अगर ऐसा मुकद्दर है और आप ऐसे प्लान करते हैं, तो फिर आप उन चीज़ों को अब ज़रूर देखेंगे इन 3 दिनों में, जो पहले कभी नहीं देखी होंगी या उस निगाह से नहीं देखी होंगी. स्टोरिंग अप द मेमोरीज, आप मेमोरीज को अब जमा भी करेंगे.
for the long night ahead, जो कि लंबी night आगे आने वाली है आपकी blindness की, you would use your eyes as never before. अब कहती है आप इन तीन दिनों में अपनी eyes को ऐसे इस्तेमाल करेंगे जैसे पहले कभी नहीं किया. Everything you saw would become dear to you. अब जब वो चीज़ देखेंगे आप, वो आपको dear हो जाएगी, ऐसी निगाह से आप देखेंगे. Your eyes would touch and embrace every object. क्या आपकी आंखें देखेंगी और उसको समेट लेंगी, एम्ब्रेस वैसे होता है तो उसको हल्का गोश करना, समेट या समेट लेंगी एवरी ऑब्जेक्ट दैट केम विद इन योर रेंज ऑफ बीइंग, जो आपकी निगाह में आएगी. देन एट लास्ट यू वुड रियली सी एंड ए न्यू वर्ल्ड ऑफ ब्यूटी वुड ओपन इटसेल्फ बिफोर यू. और उसका फ्रूट क्या मिलेगा कि आप वाकई ही देखेंगे और एक दुनिया जो है वो आपके सामने खुल जाएगी. I who am blind give one hint to those who see. तो कहती मैं जो blind हूँ मैं आपको एक hint देती हूँ देखने के लिए. One admonition to those who would make full use of gift of sight. Admonition एक तरह की मलामत या तनकीद है जो full use of sight करते हैं. Use your eyes या एक सख्त तनकीद कह लें admonition या सख्त राय जो है. Use your eyes as if tomorrow you would be stricken blind. वो कहती सख्त बात आपको मैं क्या एडवाइस करूँगी, वो ये है कि अपनी आँखों को ऐसे इस्तेमाल करें जैसे कल ब्लाइंड हो जाएंगे आप. ये उसकी नसीहत है. एंड द सेम मैथड कैन बी अप्लाइड टू अदर सेंसेस. स्टोरी सारी आँखों पर लिखी या अगली बात पर कर दी, बाकी सेंसेस भी, समात है, सूंघना है, चखना है, तो सबको कहती ऐसे ही यूज़ करें जैसे कल वो नहीं होंगी. Hear the music of voices, the song of a bird, आवाज़ों का म्यूजिक सुने या song of birds सुने, mighty strains of an orchestra, ये this is a musical instrument, उसको सुने as if you would be stricken deaf tomorrow, जैसे कल बहरे हो जाना. अब deaf पे भी हम इसी तरह से पूरा ऐसे imagine कर सकते हैं, लिख सकते हैं. Touch each object you want to touch as if tomorrow. Your tactile sense, tactile कहते हैं छूने को है, lumps, touch, tactile sense जो है would fail, कल ख़त्म हो जाने. ऐसी चीज़ों को छू के फील करें. Smell the perfume of flowers, तो उसको भी सूंघें. Taste with और जायका ज़ुबान टंग की बात आ गई. With relish, relish मज़े के साथ हर नवाले को खाएं. As if tomorrow you would never smell the taste again and taste again. जैसे कल आपको smell कभी भी नहीं ले सकेंगे और taste नहीं आएगा. Make the most of every sense. हर sense का बेहतरीन इस्तेमाल करें. Glory in all the facets of pleasure and beauty which the world reveals to you through the several means of contact which nature provides. But of all the senses, I am sure that sight must be the best. लेकिन तमाम सेंसेस में उसने कहा कि साइट फिर भी सबसे ज़्यादा डिलाइटफुल है, बेहतर है. ठीक है जी, द एसे इज कम्प्लीट नाउ. तो आपको याद होगा कि फर्स्ट पार्ट जो इस एसे का था उसके लास्ट पैरा में भी उसने कहा था कि इफ़ आई वर द प्रेजिडेंट ऑफ यूनिवर्सिटी आई शुड इस्टेब्लिश ए कंपल्सरी कोर्स. तो इस तरह का भी आपको आ सकता है अगर आ जाए क्वेश्चन एक्सप्लेनेशन के लिए. अगर इफ़ आई एम आस्क्ड टू सेट ए क्वेश्चन फॉर यू फ्रॉम दिस ऐसे तो एग्जामिनेशन के लिए, तो ये भी हो सकता है कि इसने जैसे लिखा है कि आई साइट पे